हेलो हेलो, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज के इस ब्लॉग में हम लोग जा रहे हैं पट्टू भैरवनाथ, जो कि हमारे घर से कुछ ही दूर पे है, कमच्छा पे है अंदर। तो आज हम लोग जा रहे हैं पट्टू भैरवनाथ क्योंकि आज सावन का पहला दिन है। और देखो सुबह 5:30 बजे नहा लिए हैं, जा रहे थे आप लोग को वहाँ का दर्शन कराने, क्योंकि सावन का पहला दिन है। तो ब्लॉग में बने रहे, बहुत अच्छे से वहाँ का व्यू दिखाएंगे और उसी के बगल में कामाख्या जी का मंदिर है, वहाँ का व्यू दिखाएंगे। तो ब्लॉग में बने रहे, चलते हैं हम लोग आगे। तो वाले देखिए ये रास्ता जाता है बट्टू भैरवनाथ के लिए, और बीच में एक मंदिर है तिराहा पे, देख सकते हो। यही रास्ता जाता है बट्टू भैरवनाथ के लिए, और रास्ता आगे तो वो भी जाता है आगे। तो भाई देखिए, जब आप लोग कमच्छा से जाएंगे ना खटरा साइड में, मोड़ गया प्रिया अपार्टमेंट के बगल से एक मोड़ पे मंदिर भी है। यही मंदिर का रास्ता जाता है बट्टू भैरवनाथ। तब उसी रास्ते को थोड़ा अंदर आएंगे तो आपको बट्टू भैरवनाथ दिख जाएंगे मंदिर, तो वहाँ पे पौधे दिखा रहे हैं। तो भाई लोग हम लोग बट्टू भैरव गेट के अंदर आ गए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा दीवार पे पूरा पेंटिंग किया गया, 3D पेंटिंग, ठीक है। और यहाँ से आप लोग को डायरेक्ट दर्शन हो जाएगा। यहाँ से भी लोग दर्शन करते हैं, बट हम आप लोग को अंदर से पूरा दर्शन कराएंगे। तो आइए हम लोग चलते हैं अंदर की तरफ और आप लोग को पूरा दर्शन कराते हैं। भाई लोग लगता है पट बंद है, अभी बंद बंद। अच्छा अभी बंद है, कब तक खुलेगा? अभी 10 मिनट में आरती चालू होगा, ठीक। तो अभी जैसे कि बंद है, अभी 10 मिनट में आरती चालू होता तो हम पूरा मंदिर का व्यू दिखा रहे थे, फिर आप लोगों को पूरा सीधे आरती का व्यू दिखाएंगे। अभी तो पटबंद आया था, फिर मंदिर का पूरा व्यू दिखाते हैं। फिर हम लोग चलते हैं इधर के साइड पर है, जिसके सामने भी एक मंदिर है भोलेनाथ की। लेकिन सावन की वजह से यहाँ कितना सफाई वफाई करें, वास्ते तो डेली होती है। यहाँ पे पूरा धुलाई हो रहा है, आज सावन भी है तो भीड़ हो गई है। तो भाई अब यहाँ पे वार्षिक श्रृंगार भी है, जो कि 11 तारीख को है। मतलब यहाँ पे वार्षिक श्रृंगार जो होता है बहुत बड़े में होता है, मतलब कभी फूलों से पूरा होता है, तो कभी तो रुद्राक्ष होता है। तो इस बार वार्षिक श्रृंगार है, बहुत बड़े में वार्षिक श्रृंगार है। तो आइए हम चलते हैं इस साइड भी मंदिर है कई ठो। इधर भैरवनाथ का जो मंदिर है, ये खंडेश्वर महादेव मंदिर है, बट पहले मैं भैरवनाथ का मंदिर दिखाते थे, उसके बाद दिखाए खंडेश्वर महादेव का। वही लोग यहाँ पे पर्दा लगा बंद है मंदिर, इतना सुबह आ गए कि मंदिर बंद है, और घंटी तो जाएंगे। इधर देखिए, इधर है खंडेश्वर महादेव का मंदिर। भाई लोग खंडेश्वर महादेव का मंदिर एक जगह और बना है, जो कि वहाँ 80 के पास है, शिवाला पे। वहाँ पे जो बहुत बड़े में शिवलिंग बना, मतलब बाहर का जो मंदिर का टेम्पल का डिजाइन है वो पूरा शिवलिंग का डिजाइन है, और अंदर शिवलिंग स्थापित है उस टेम्पल के अंदर। तब से हम पूरा राउंड लगा के आते हैं। तो किसी दिन चलेंगे आप लोग वहाँ का भी दिखाएंगे। ये देखिए पंचमुखी हनुमान जी, पंचमुखी हनुमान जी यहाँ के मंदिर में है। इन तरह के 5 मुँह है हनुमान जी के। तय में चलते थोड़ा आप लोग को मंदिर दिखाते हैं, फिर उसके बाद यहाँ जो आरती चालू होता है आरती दिखाएंगे, फिर उसके बाद चलेंगे कामाख्या जी मंदिर। फिर हम चलते हैं आगे। अभी देखिए आप लोग यहाँ से थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं, बट अभी नहीं। हाँ अभी अंदर जा नहीं रहे। अच्छा ठीक है।
अभी जैसे कि बोल रहे थे कि मंदिर बंद है तो अभी अंदर मत दिखाओ, तो अभी 10 मिनट के बाद ही चालू होगा तो आप लोग को दिखा देंगे। जब 10 मिनट में आरती चालू हो तो आप लोग को व्यू दिखा देंगे। अभी तो जैसे वो मना किए कि अंदर मत दिखाओ। फिर हम लोग चलते हैं इधर के साइड। देखिए यहाँ पे भी छोटे छोटे शिवलिंग है, ये सफाई हो रहा है यहाँ पे। आइए भाई लोग, तब तक हम लोग 10 मिनट यहीं पे वेट करते हैं बैठ के, फिर 10 मिनट बाद आप लोग को व्यू दिखाएंगे। तब तक ब्लॉग में बने रहें, ब्लॉग को लाइक करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, वीडियो के नीचे कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक हम लोग यहीं पे हैं, वेट कर रहे हैं, फिर जैसा होगा आप लोग को व्यू दिखाएंगे। ठीक। तो भाई अगर 10 मिनट बोल रहे, कम से 20-25 मिनट हो गया बैठे बैठे और अभी तक आरती नहीं चालू हुआ। तो थोड़ी देर और वेट करते हैं, देख लेते हैं आरती चालू होता है तो आपको वीडियो दिखाई के चलेंगे। तो ब्लॉग में बने रहने तब तक लाइक कमेंट करते रहिए, तब तक वेट करते हैं थोड़ी देर और। तो भाई लोग बहुत देर के बाद पट खुला है, तब हम आप लोग का रिव्यू दिखाने से आरती बस होने ही वाला है, तो हम आप लोग का आरती का भी रिव्यू दिखाएंगे। तो आइए हम चलते हैं, थोड़ा सा उठते हैं, फिर दिखाते हैं आप लोग को व्यू। इतना तगड़ा व्यू आया था उधर से पूरा आरती तक। तो भाई अंदर से प्रसाद भी मिला है, तो ये देखिए प्रसाद है। तो तो भाई लोग आप लोग को आरती का व्यू कैसा लगा और अंदर से भी पूरा दर्शन करा दिए हैं, तो व्यू कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अब हम लोग चलते हैं कामाख्या जी के मंदिर की तरफ, फिर ब्लॉग को हम लोग उसके बाद एंड कर देंगे। तब तक कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर, तब तक हम लोग चलते हैं कामाख्या जी के मंदिर की तरफ। तो
भाई लोग देखिए यही रास्ता जो कामाख्या के लिए जाता है, मतलब बटन से थोड़ा ही आगे यही रास्ता अंदर जाते हैं। यहाँ से आप लोग पैदल भी जा सकते हैं। सही हम लोग चलते हैं कामाख्या जी की तरफ। वो भी है वो, आइए चल। हेलो, यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़ है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो वहाँ पे 11 तारीख को श्रृंगार था, यहाँ पे भी श्रृंगार है, बट यहाँ 16 तारीख को यहाँ श्रृंगार है। तो भाई लोग इधर बहुत ज़्यादा भीड़ है, इधर आप लोग देख सकते हो, इधर के साइड में बहुत ज़्यादा भीड़ है। मॉर्निंग उधर इतना भीड़ है इतना बटे बारे में, बट यहाँ कामाख्या जी में बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो थोड़ी देर वेट करते हैं, फिर आप लोग को दर्शन कराते हैं। तब हम आपको इधर का दर्शन कराते हैं, फिर उसके बाद आप लोग को इधर का दर्शन कराएंगे, खाली हो जाएगा। तो आइए तब तक इधर का व्यू देख लेते हैं। ये सत्यागिरी देवी का मंदिर है, सत्यागिरी देवी का मंदिर है ये। तो हम लोग पीछे चलते हैं। ये पहला मंदिर था जहाँ हम लोग आप लोग को भी दिखाएं, पहला मंदिर था। तो भाई लोग थोड़ा वेट करते हैं, फिर उसके बाद आप लोग को व्यू दिखाएंगे मंदिर का। तो हम लोग आ गए कामाख्या जी के मंदिर में, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आज कितना सारा काम करा है, भोग लगा है। तो भाई तुम आगे साइड, तो आप तो दर्शन कर लिए होंगे अच्छे से। तो हम लोग पीछे आगे साइड आप लोग इधर का व्यू दिखाते हैं, फिर हम लोग ब्लॉग को एंड करेंगे। तो ये दिखाते हैं। तो इधर देखिए यहाँ पे भी भोलेनाथ का मंदिर है, शिवलिंग है, देख सकते हैं आपको। आज सावन का पहला सावन का सोमवार है, मतलब आज सावन है, पहला दिन है तो सावन का, इसलिए आज यहाँ पे इतनी लेडीज लोग भी हैं। फिर चलते हैं इधर के साइड, इधर भी और मंदिर है, आइए चलते हैं बाहर। यार कितने सारे बंदर इधर है ऊपर, कुछ बंदर है आज। देखिए यहाँ पे ये त्रिशूल है भोलेनाथ का, और इसके ऊपर नींबू टांगा गया है। इसमें क्या हवन होता है, क्या होता है ये तो नहीं बता, बट यहाँ देखिए नींबू टांगा है। हम लोग चलते हैं बाहर के साइड। तो भाई लोग ब्लॉग कैसा लगा, ब्लॉग को हम लोग एंड करते हैं। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। वीडियो को लाइक करो, वीडियो के नीचे कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तब हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक टाटा बाय बाय।